الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صدق الله العظيم. بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان کو اس دنیا میں آزاد پیدا کیا ہے. انسان ماں کے پیٹ سے فطرتی طور پر آزاد حیثیت سے اس دنیا میں آنکھ کھولتا ہے. بعد میں اگر کسی وجہ سے وہ غلامی میں آتا ہے تو جہاں اس پر حالات کا جبر ہوتا ہے وہاں غلامی میں جانے میں انسان کے اپنے اعمال اور کردار کا بھی بہت بڑا عنصر ہوتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پر مصر کے گورنر سے مخاطب ہو کے یہ ارشاد فرمایا تھا, متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا, کہ تم لوگوں نے کب لوگوں کو غلام بنانا شروع کیا ہے حالانکہ ان کی ماؤں نے انہیں آزاد جنا تھا. یہ اسلام کا نظریہ حریت ہے کہ اسلام اس دنیا میں آنے والے ہر شخص کے لیے اس کی بنیادی حق کے آزادی کو تسلیم کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر شخص کو دنیا میں آزاد حالت میں پیدا کیا ہے. حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ جب مسلمانوں کے نمائندہ کی حیثیت سے رستم کے دربار میں گئے تھے, جو ایرانیوں کا بڑا طاقتور سپہ سالار تھا, تو رستم نے ان سے پوچھا تھا کہ تم لوگ کیوں آئے ہو, نہ تم مال و دولت میں ہمارے ہم پلہ ہو, نہ تمہارے پاس ہمارے برابری کا اسلحہ ہے, نہ تم شان و شوکت میں ہماری برابری کر سکتے ہو, تو تم جو اتنے دور صحراؤں کو عبور کر کے ہم سے لڑنے آئے ہو زنگالود تلواروں کے ساتھ, پھٹے پرانے کپڑوں کے ساتھ, تو تمہارا آنے کا مقصد کیا ہے, کیوں آئے ہو؟ تو حضرت ربیع بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا جواب دیا اور اس میں ایک جملہ یہ بھی تھا کہ ہم اس لیے آئے ہیں تاکہ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کے غلامی میں دے دیں. یہ گویا کہ انہوں نے اسلام کا نظریہ بیان کیا کہ ہم دنیا میں کیوں سرگرداں پھر رہے ہیں, ہم تلوار اٹھا کر مختلف ممالک میں کیوں جاتے ہیں, یہ مختلف صحراؤں کو عبور کر کے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر اپنے سے درجنوں گنا بڑی طاقتوں سے ہم کیوں ٹکرا رہے ہیں؟ تو اس ٹکراؤ کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ تم لوگوں نے سرمایہ دارانہ ذہنیت کی بنیاد پر لوگوں کو اپنا غلام بنا رکھا ہے اور ہم لوگوں کو تمہاری غلامی سے نجات دے کر اللہ کے غلامی میں دینا چاہتے ہیں. گویا کہ اسلام کا مقصد یہ ہے کہ انسان بندہ بنے تو اللہ کا بنے, عبد بنے تو اللہ کا بنے, عبادت کرے تو اللہ کی کرے, اللہ کے سوا دنیا میں نہ کسی کے آگے سر جھکائے, نہ کسی کے آگے نہ کسی کے جبر کو تسلیم کرے اور نہ ہی کسی کی بندگی کو اپنے گلے کا طوق بنائے. یہ اسلام کا بنیادی مقصد ہے. اور میں جیسے میں نے عرض کیا کہ جب انسان اپنی آزادی کھو بیٹھتا ہے, غلامی میں جاتا ہے, کسی قوم یا کسی فرد کے تسلط کو قبول کرتا ہے, تو اس میں حالات کے جبر کو بھی عمل دخل ہوتا ہے, لیکن بہت بڑا عنصر انسان کا اپنا کردار ہوتا ہے. ایک انسان کا غلط فیصلہ یا ایک انسان کا غلط کردار اس کی آنے والی نسلوں کو بھی غلامی کی دلدل میں دھکیل دیتا ہے. قرآن کریم ہمیں تاریخ سناتا ہے, مختلف اقوام کی تاریخ قرآن کریم نے ہمارے سامنے رکھی ہے, اور تاریخ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان اس سے نتائج اخذ کرے. چنانچہ بنی اسرائیل کی تاریخ قرآن کریم نے درجن و مقامات پر ہمارے سامنے رکھی ہے. کچھ صورتیں ایسی ہیں جیسے سورہ طہٰ ہے, سورہ قصص ہے, جہاں بنی اسرائیل کی تاریخ بڑی ترتیب وار اللہ تبارک و تعالی نے بیان کی ہے, اور باقی ان کے تاریخ کے مختلف اجزاء قرآن کریم کے مختلف اوراق پر آپ کو ملیں گے. اب یہ جو ہمیں تاریخ سنائی جا رہی ہے,
इस तारीख से कुछ नतायज अखज करके कुरान ने हमारे सामने रखे हैं और बाकी हमारी अकल पे छोड़े हैं कि बने इसराइल के हालात पढ़ो और उनसे नतायज अखज करो, और जिन हालात की वजह से या जिन जराइम की वजह से वो एक बरगुजीदा कौम की हैसियत से गिर कर गुलामी में गए और जिल्लत और रसवाई के गढ़ों में गिरे, अपने आप को उस तर्ज अमल से बचाओ, उस किरदार से बचाओ। बनी इसराइल अल्लाह तबारक व तआला की बड़ी बरगुजीदा कौम थी, और क्यों ना होती, ये दर्जनों अंबिया की औलाद है। इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है और उनकी औलाद को बनी इसराइल कहा गया। कुरान करीम में जगह जगह इन्हें याद दिलाया गया कि ऐ बनी इसराइल, वो वक्त याद करो जब मैंने तुम्हें तमाम दुनिया पर फजीलत अता की थी, फज़लतुकुम अलल आलमीन, कि तमाम दुनिया पर तुम्हें बरगुजीदगी और फजीलत अता की थी, और दुनिया के मुख्तलिफ बिरादरियों से तुम्हारी हैसियत ज़्यादा थी, तुम्हारे ऊपर अल्लाह ने नेमतें की थी। और वो नेमतें क्या थीं? बनी इसराइल चंद ख़ानदानों की शक्ल में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में मिस्र आए थे। अल्लाह की इन पर बहुत सारी नेमतें थीं जिनका जिक्र कुरान करीम में भी है, और इन नेमतों में से एक नेमत ये थी कि ये एक ख़ानदान और चंद नफूज की शक्ल में मिस्र गए थे। इनका असल वतन फ़लस्तीन था, शाम का इलाका, जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इसहाक़ और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का आबाई इलाका था। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में आप जानते हैं कि वो बचपन में एक काफ़िले के हाथों गिरफ्तार हुए और मिस्र के बाज़ार में जाकर बेचे गए, और बाद में अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें मिस्र की हुकूमत में आला तरीन मनसब अता फरमाया, ऐसा मनसब के गोया के आमली तौर पर बादशाह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम थे। अगरचे ज़ाहिरी बादशाही का मनसब किसी और के पास था, लेकिन जो मामलात थी, बागडोर थी, वो सारी यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के हाथ में थी। और इन्होंने अपने भाई और अपने वालिद को बुलाया। चुनाचे जिस वक्त बनी इसराइल मिस्र गए, ये अव्वलीन वक्त था जब बनी इसराइल शाम से मिस्र मुंतकिल हो गए। उस वक्त याकूब अलैहिस्सलाम थे, उनके 12 बेटे थे और उनके ख़ानदान थे, तो ये चंद घरानों की शक्ल में बनी इसराइल मिस्र मुंतकिल हुए। और उस वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम भी थे, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भी थे, इनके भाई भी तौबा तायब हो गए थे, वो भी दुरुस्त रास्ते पर आ गए थे। तो बनी इसराइल अपने आबाओ अजदाद के दीन पर उस वक्त कायम थे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें मिस्र में हुकूमत अता की, और हुकूमती आला मनासिब बनी इसराइल के हाथ में थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद भी बनी इसराइल को मिस्र में मरकज़ी मकाम हासिल था, आला मनासिब इनके पास थे, हुकूमती इख्तियारात इनके पास थे, और मिस्र में इन्हें एक अच्छी नज़र से देखा जाता था, इज्जत के मकाम पर ये फाइज थे। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ बनी इसराइल ने अपने आबाओ अजदाद की तालीमात को पसे पुछ डाला, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन को छोड़ा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की तालीमात को फरामोश करते गए। चुनाचे नतीजा ये निकला कि आहिस्ता आहिस्ता वो ग़ुलामी के दलदल में धंसते चले गए, और जो मकामी आबादी थी, किब्ती जिन्हें कहा जाता था, वो मिस्र में बरसर इख्तदार आ गए जैसे कि वो पहले थे। दरमियान में बनी इसराइल कुछ अरसे के लिए बरसर इख्तदार रहे, और बाद में किब्ती फिर उन पर गालिब आ गए और बनी इसराइल ग़ुलामी में और मगलूबियत में चले गए, और फिर तवील ज़माना वो किब्तियों की ग़ुलामी में रहे, यहाँ तक कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना आया। तो अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दो अक़वाम की तरफ मबऊस बनाए गए थे, मबऊस बनाकर भेजे गए थे, एक बनी इसराइल और दूसरे नंबर पर मिस्र की मकामी किब्ती आबादी, फिरौन की जो कौम थी, उसकी जो नस्ल थी, उनकी तरफ भी हिदायत के नुमाइंदा बनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले गए थे। ये वो ज़माना था जब मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस ज़माने में बनी इसराइल की तादाद 6,70,000 अफराद थी, तकरीबन 7.5 लाख अफराद पर मुश्तमिल ये इनकी जमात थी। लेकिन लाखों की तादाद में होते हुए भी वो ग़ुलाम थे। कहाँ वो ज़माना जब 72 नफूस पर मुश्तमिल इनकी आबादी थी, इनकी टोटल तादाद 70 से 80 के दरमियान थी,
हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में जब ये मिस्र आए थे और 70 से 80 अफराद होते हुए ये मिस्र का बाला 10 तबका शुमार होते थे, लेकिन बाद में 7.25 लाख होते हुए भी वो फिरौन की बदतरीन ग़ुलामी का शिकार थे। और फिरौन जब चाहता था इनको तहोतेह करता था। चुनाचे जब फिरौन को नजूमियों ने बताया कि बनी इसराइल का एक बच्चा तुम्हारी सल्तनत ख़त्म करेगा, तो फिरौन ने बनी इसराइल के हर पैदा होने वाले बच्चे को कत्ल करवाना शुरू किया। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि उस मौके पर फिरौन ने बनी इसराइलियों के 90,000 बच्चे शहीद किए। 90,000 बच्चे एक हुक्म के तहत उसने बनी इसराइल के शहीद करवाए। और बनी इसराइल बावजूद लाखों की तादाद में होते हुए कुछ न कर सके, फिरौन के आगे आँख न उठा सके। और कुरान करीम उसका जिक्र करता है, यसूमूनकुम सू अल अज़ाब युज़बिहून अबनाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम, कि वो वक्त याद करो ज़रा जब तुम्हें फिरौन बदतरीन अजाब देता था। क्या अजाब देता था? तुम्हारे बच्चों को कत्ल करता था, तुम्हारी औरतों को जिंदा छोड़ता था, तुम्हारी औरतों से काम करवाता था, औरतों को ग़ुलाम रखा हुआ था, बच्चों को कत्ल करवाता था। अब इसमें हमारे लिए नुक्ते की बात क्या है, नतीजा हम क्या अखज़ कर सकते हैं? नतीजा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन अफराद की तरफ, जिस अक़वाम की तरफ पैगंबर को मबऊस बनाकर भेजा हो, तो उस कौम की जो हकीकी इज्जत और आज़ादी है वो पैगंबर की तालीमात में पोशीदा होती है। अगर वो कौम पैगंबर की तालीमात को लेकर चले तो चाहे वो तादाद में कम ही क्यों ना हो, उनके पास वसाइल कम ही क्यों ना हो, अल्लाह तबारक व ताला दुनिया में उन्हें इज्जत अता करता है। और अगर वही कौम अपने पैगंबर की तालीमात को फरामोश कर दे, अल्लाह के पैगामात को भुला बैठे, दीन के अहकामात को अपने पाँव के नीचे रोन दे, तो वो तादाद में जितने भी ज़्यादा होंगे उनका रोब अल्लाह ताला दुश्मन पर से ख़त्म करा देगा। वो खस व खाशाक की तरह होंगे, और चाहे वो लाखों करोड़ों की तादाद में हो, लेकिन वो दुश्मन के नरगे में होंगे, उन पर दुश्मन का तसल्लुत होगा। और इसकी बहुत बड़ी मिसाल बनी इसराइल हमारे सामने है कि जब तक वो अल्लाह के पैगामात पर अमल पैरा रहे, तो चाहे वो 70-80 थे, लेकिन मिस्र की रियासत में उन्हें सबसे मरकजी मकाम हासिल था। और जब उन्होंने अपने पैगम्बरों की तालीमात को पसे पुश डाला, बदतरीन जराइम के मुर्तकिब हुए, तो 7 लाख अफराद पर मुश्तमिल उनकी तादाद के होते हुए भी वो बदतरीन गुलामी का शिकार थे। उनके पास पैसों की भी कमी नहीं थी। कारून ये बनी इसराइल में से था और उसके खजाने मारूफ हैं, आज तक वो दौलत में ज़रबुल मसल है। गोया के बनी इसराइल के पास दौलत की भी कमी नहीं थी, इनमें बड़े बड़े दौलतमंद लोग थे। हुनर की भी कमी नहीं थी। ये सामरी, ये क्या था जिसने बनी इसराइल को जो जेवरात से बछड़ा बना के दिया, और उसमें उसने अपना ऐसा हुनर दिखाया कि उससे आवाज़ निकलती थी। तो ये सामरी भी बनी इसराइल ही था। तो तादाद लाखों हैं, हर किस्म के हुनरमंद लोग मौजूद हैं, दौलतमंद सरमायादार लोग भी इनमें मौजूद हैं, लेकिन न इन्हें अपनी तादाद बचा सके, न इनको इनका हुनर बचा सका, और न ही इनको इनका सरमाया और इनका सरमायादार तबका बचा सका। जब इन्होंने अल्लाह के पैगामात को छोड़ा, पैगंबर की तालीमात को छोड़ा, तो बदतरीन गुलामी का शिकार हुए। और गुलामी से अगर निकले हैं तो एक पैगंबर के प्रोग्राम के तहत निकले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इनको गुलामी से निकाला, मिस्र में फिरौन की गुलामी से निजात दिलाकर इन्हें शाम के रास्ते पर गामजन किया। वो एक अलग वाकया है कि किस तरीके से उन्होंने वहाँ नाफरमानियाँ की और उसकी सजाओं को भुगतना पड़ा। तो बहरहाल ये हमारे सामने तारीख का एक बहुत बड़ा सबक है कि अगर हम अल्लाह के अहकामात पर अमल पैरा होंगे, तो तादाद में कम होते हुए भी अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में मुसलमानों को गलबा अता करे। इस्लाम आया ही गलबे के लिए है। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक, वही ज़ात है जिसने अपने रसूल को भेजा हिदायत देकर और दीन हक देकर। क्यों भेजा? लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, ताकि वो इस दीन को तमाम अदियान पर गालिब कर दे।
तो इस्लाम दुनिया में गलबे के लिए आया है, मगलूबियत के लिए नहीं आया। अगर मुसलमान किसी वजह से दुनिया में गुलामी के चक्कर में फंसता है तो उसमें उसका अपने शान, उसके अपने आमाल हैं, उसके अपने करतूत हैं। ये जो बनी इसराइल की तारीख है ये आपको मुसलमानों में भी नज़र आएगी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अल्लाह तबारक व तआला ने मक्का मुकर्रमा के वो मुसलमान जो कुरैश के जबर का शिकार थे, जिन पर कुरैश चारों तरफ से जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे, जिन्हें अपने दीन पर आज़ादी से अमल करने की इजाज़त नहीं थी, नमाज पढ़ने के लिए पहाड़ों में घाटियों में जाना पड़ता था, और दीन के जो मुआशरती अहकाम थे चूँकि उस पर अमल करने की गुंजाइश ही नहीं थी, तो वो अहकाम अभी आए ही न थे, तो अल्लाह ने मुसलमानों को मदीना तैयबा हिजरत करने की इजाज़त दी। और मुसलमानों ने हिजरत की जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर। और मदीना मुनव्वरा में अल्लाह ने मुसलमानों को अपना एक मुआशरा दिया, अपनी एक रियासत अता फरमाई, और जिसमें इतनी तेज़ी से वसात हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के जो 10 साल हैं, यकम हिजरी से लेकर 10 हिजरी तक, तो इन 10 सालों में मदीना मुनव्वरा से बाहर निकलकर जज़ीरे अरब के तूल अर्ज में अल्लाह तबारक व ताला ने मुसलमानों का सिक्का जमा दिया था। हुजूर अलैहिस्सलाम के ज़माने में ही जज़ीरे अरब के हर कोने तक इस्लाम का न सिर्फ पैगाम पहुंच चुका था बल्कि इस्लाम का जो निफाज है वो भी उनमें हो चुका था। चुनांचे यमन है, तबूक है जो बिल्कुल शाम के सरहदात पर वाक़े है, यहाँ तक जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजे हुए गवर्नर और उम्माल अपने फ़राइज़ अंजाम देते थे। और बाद में इस सल्तनत में अल्लाह तबारक व ताला ने इतनी तेज़ी से वसात नसीब फरमाई कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में इस्लाम जज़ीरे अरब से बाहर निकल कर इराक़ तक पहुँचा, ईरान तक पहुंचा, हज़रत उस्मान के ज़माने में अफ्रीका तक भी पहुंचा, एशिया तक भी पहुंचा। तो इतने कम अरसे में अल्लाह तबारक व ताला ने मुसलमानों को दुनिया के चारों कोनों तक पहुंचाया, और मुसलमान एक ऐसी ताकत बनकर सामने आए कि जिनका कोई सामना नहीं कर सकता था। इस तवील तर दौरानिए में मुसलमानों पर आजमाइशें भी आईं, ये नहीं कि ये सारा ज़माना बहुत आफ़ियत का था, मजमूई तौर पर अल्लाह ने आफ़ियत अता की थी, लेकिन ज़िमनी तौर पर आजमाइशें भी आई थी। जंग सिफीन बहुत बड़ी आजमाइश थी, जंग जमल बहुत बड़ी आजमाइश थी जिससे सहाबा किराम गुजरे, दोनों तरफ सहाबा थे, हज़ारों सहाबा किराम, बदरी सहाबा किराम इनमें शहीद हुए, लेकिन इतने बड़े बड़े नुकसान के बावजूद भी न तो इस्लाम मिटा, न मुसलमान ख़त्म हुए, नहीं मुसलमानों की जो मजमूई ताकत थी उसमें इतनी कमी आई कि किसी बाहर की ताकत को मुसलमानों पर हमला करने की जरूरत हो। ये एक किस्म का अल्लाह तबारक व ताला ने मुसलमानों को शान और शौकत अता की थी कि तवील खाना जंगियों से वो निकले, लेकिन उसके बावजूद इस्लाम का फैलाव नहीं रुका बल्कि इस्लाम फैलता रहा। जो बिरूनी फतूहात थी वो भी होती रही, और इस आजमाइश के दौरानिए में भी किसी बाहर की ताकत को ये जरूरत न हुई कि वो मुसलमानों पर अमल करें। इसकी बुनियादी वजह क्या थी? बुनियादी वजह ये थी कि मुसलमानों में उमूमी तौर पर जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने का जज्बा था। मुसलमान दीन को समझते थे, उनके अंदर इत्तेहाद और शिराजाबंदी उनकी मुजतमे थी, और उसका ये नतीजा था कि जो आजमाइशें आईं अल्लाह तबारक व ताला ने इन आजमाइशों से इज्तिमाई तौर पर मुसलमानों को सुरखुरुई अता फरमाई। बाद में बनू उमैया का दौर था, बनू अब्बास का दौर था, उनमें अगरचे बुराई भी मौजूद थी लेकिन बहरहाल उमूमी तौर पर मुसलमानों में खैर का माहौल गालिब था, और कुछ ऐसी इम्तियाजात थीं जो उस ज़माने के मुसलमान मुआशरे में थीं और हमारे ज़माने में वो नहीं है। मसलन दीनी तालीम, उस ज़माने में हर शख्स इस्लाम को जानता था, इस्लाम से वाकिफ था, इस्लाम की हकीकी रूह से आगाह होता था। बच्चे की तालीम का आगाज़ ही कुरान करीम से होता था, बच्चा बच्चा कुरान जानता था, हदीस जानता था, तो मुसलमानों में दीन की तालीम आम थी। अमल तो बाद में होता है, पहले मालूमात होती हैं। इसी तरीके से मुसलमानों का, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मजमूई तौर पर मुसलमानों में इत्तेहाद था। आजमाइशों का मैं जिक्र इसलिए नहीं कर रहा, मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि ज़िमनी तौर पर आजमाइशें आती रही हैं,
लेकिन मजमूई तौर पर मुसलमानों का इत्तेहाद बरकरार था। तीसरी बुनियादी वजह यह थी कि उस वक्त तक मुसलमानों पर मजमूई तौर पर नफ्स परस्ती का गलबा नहीं था, और एक अहम चीज़ ये थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को दौलत का पुजारी बनने से रोका हुआ था, और नतीजा ये था कि मुसलमान मुआशरे में निफाक आम नहीं था। इक्का दुक्का मुनाफिकीन हर ज़माने में रहे हैं, दौरे नबी में भी रहे हैं, लेकिन मजमूई तौर पर जो मुसलमान मुआशरा था वो मुनाफ़त से पाक था। तो उसका नतीजा ये था कि मुसलमानों को अल्लाह ने आज़ादी दी हुई थी, वो दुनिया के हुक्मरान तसव्वुर किए जाते थे। अपने हुक्मरानों की हज़ार हा खामियों के बावजूद मुसलमानों की रियासत का एक रोब और दबदबा होता था, और किसी जाबिर बादशाह में इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो मुसलमान रियासत की तरफ मैली आंख से देख सके। अब हम इस ज़माने का जायज़ा लें, आजकल के ज़माने में मुसलमानों की आज़ाद रियासतें हैं, बहुत सारी रियासतें हैं, मुसलमानों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो चार चीज़ें मैंने जिक्र की हैं जो उस ज़माने में थी आज नहीं है। मसलन दीनी तालीम का फुकदान है। हमारे यहाँ आम तौर पर ये समझा जाता है कि इज्जत और रिज़्क ये दोनों मगरबी तालीम में है, मगरबी निज़ाम तालीम में है। हर माँ जब अपने बच्चे के बारे में ये ख्वाब देखती है कि मेरा बच्चा आगे जाकर तरक्की करे, बड़े मनसब पर बैठे, तो उसके जहन में फौरन यही ख्याल आता है कि ये डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, CSS करेगा, मगरबी तालीम उसके जहन में आती है। तो इज्जत और रिज़्क का महवर हमारे ज़माने में मगरबी तालीम बन चुकी है, और उसका नतीजा ये है कि दीनी तालीम हमारे घरों से रुख्सत हो चुकी है। हम में से कितने डॉक्टर हैं जो कुरान करीम का तर्जुमा जानते हों, कितने इंजीनियर हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर दस्तरस रखते हों, हदीस का मुताला रखते हों, मुसलमानों की तारीख को जानते हों। इस्लाम की बुनियादी चीज़ें भी हमारे आला तालीम याफ्ता हजरात उससे बेखबर होते हैं। बुनियादी चीज़ों से मुराद गुसल के फ़राइज़ हैं, वुज़ू के फ़राइज़ और सुन्नतें हैं, ये बहुत बुनियादी चीज़ें हैं, बुनियादी से भी बुनियादी हैं, लेकिन हमारे बड़े बड़े डिग्री होल्डर इन चीज़ों से नावाकिफ़ होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की बुनियादी चीज़ों से नावाकिफ़ होते हैं। तो ये हमारे यहाँ की उमूमी सूरत हाल है कि दीनी तालीम हमारे मुआशरे से रुख्सत हो चुकी है। और दूसरी बड़ी ख़राबी नफ्स परस्ती है। ये नफ्स परस्ती ऐसी बीमारी है कि ये अपने दामन में बहुत सारी चीज़ें ले आती है। नफ्स परस्त इंसान ज़मीर की कैद से आज़ाद होता है, वो चंद तकों पर बिक जाता है, अपनी कौम को भी बेच देता है, अपने दीन को भी बेच देता है, अपने ईमान को भी बेच देता है, अपने घर वालों को भी बेच देता है। हमारी तारीख में दर्जनों ऐसे लोग गुजरे हैं जिन्होंने चंद टकों के लिए या कुछ वक्त के मनसब के लिए अपनी कौम बेची हो, और उसके नतीजे में अपने घर वालों से भी उनको हाथ धोने पड़े थे। तो नफ्स परस्ती का हमारे यहाँ उमूमी तौर पर गलबा है। और तीसरे नंबर पर हमारे ज़माने में मुनाफ़क़त का उमूम है। मुनाफ़क़त के उमूम का मतलब कि हम में से हर शख्स दीन का आलमबरदार बनता है कि मैं दीन का बड़ा मुखलिस हूँ, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा आशिक हूँ, मैं अपनी कौम के साथ बहुत मुखलिस हूँ, अपने वतन के साथ बहुत मुखलिस हूँ, लेकिन उसका किरदार उसके साथ मुआफ़क़त नहीं रखता। नाम नारा कुछ और है, कहने को नज़रिया कुछ और है, लेकिन किरदार कुछ और है। यहाँ हमें फौरी तौर पर अपने हुक्मरानों तक नहीं पहुँचना चाहिए कि हुक्मरानों ने ये किया, पार्लियामेंट के अराकीन ने ये किया, उन्होंने जो किया सो किया। मैं ये सोचूं कि मैं क्या करता हूँ, मेरे बस में जो होता है कि मैं अपने वतन के साथ वफादारी करूँ, क्या मैं वो करता हूँ? मेरे बस में इतना ही है, मैं सूबे पर कब्ज़ा नहीं कर सकता, मैं शहर पर कब्ज़ा नहीं कर सकता, इतना मैं कर सकता हूँ कि अपने घर के जो सामने गली है उसके चंद फुट पे कब्ज़ा कर लूँ, और राहगुज़र को तंग कर दूँ, और राहगीर जो है वो दिक्कत महसूस करें। और हम में से हर शख्स ये काम करता है कि उसकी जायज़ हदूद यहाँ तक होंगी, और वो गली का चंद फुट का हिस्सा सीढ़ियों के साथ घेर लेगा, और उसके सामने घर वाले ने भी घेरा होगा, नतीजतन गली इतनी रह जाएगी। ये मुनाफ़क़त नहीं है तो और क्या है कि मैं वैसे दीन का बड़ा वफ़ादार हूँ, मुल्क और कौम का बड़ा वफ़ादार हूँ, लेकिन अमल मेरा कुछ और है। अगर मैं अपनी गली के चंद फिट पर कब्ज़ा कर सकता हूँ क्योंकि मेरी हैसियत ही इतनी है, तो कल जब मेरी हैसियत होगी तो मैं सूबा भी बेच दूंगा, मुल्क भी बेच दूंगा, और हर चीज़ बेच दूंगा।
इसी तरीके से अगर हम तफसील में जाएंगे, मैं और आप अपने हर हर अमल को देखेंगे तो हमारे हर हर अमल में यही तर्ज अमल नजर आएगा कि नारा कुछ और है, नजरिया कुछ और है, लेकिन अमल कुछ और है। और हमारा यही अमल और नजरिए के तजाद का नतीजा है कि आज दुनिया में मुसलमान बहुत सारे हैं, तादाद में बहुत सारे हैं, हुनरमंद अफराद मुसलमानों में बहुत हैं, दौलतमंद तबका मुसलमानों में बहुत है, लेकिन बनी इसराइल की तरह खसो खाशाक की हैसियत रखता है, बाला दस तबके की नज़र में उनकी कोई हैसियत नहीं है। मैंने बनी इसराइल की तारीख आपको इसीलिए सुनाई कि उनकी तारीख के तनाजुर में हम अपनी तारीख को देखें कि वो किस तरीके से तनजुली के गड़े में गिरे, तादाद में बहुत थे, हुनरमंद अफराद भी बहुत थे, दौलत भी उनके पास बहुत थी। वही सूरत हाल हमारी है कि तादाद हमारी बहुत होगी, दौलतमंद तबका भी बहुत है, लेकिन दुनिया में हमारी इज्जत नहीं है। तो मेरे भाई, इन चंद चीज़ों पर हमें नज़रसानी करनी पड़ेगी, अपना एहतसाब करना पड़ेगा। सबसे पहले दीनी तालीम को अपने घर में जगह दें, दूसरे नंबर पर नफ्स परस्ती से बाहर आने की कोशिश करें, और तीसरे नंबर पर इस वतन के साथ वफादारी करें। हुक्मरानों को हम बाद में गालियां दें, पहले हम अपने आप को वफादार करें। अपनी वफादारी के साथ इस मुल्क को तरक्की देने के रास्ते पर गामजन करने की कोशिश करें, तब जाकर हम ये समझेंगे कि हमने आज़ादी की इस नेमत की कदर की है। अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक दे। वमा अलैना इल्लल बलाग।